पापा पापा बेटा बेटा इसको ले लो, ये नहीं तो भाग जाएगा। भाग जाने दो बेटा, ये कल फिर आ जाएगा। खेलन दो उसको, खेलन दो। उठा के जाएगी। दादी अम्मा नीचे रख दे। भाग जाएगा, सुनेगी वैसे भाग जाएगी। इनके खाने के लिए कुछ ले लो। खाने को लिया कुछ भागता है बहुत बिस्कुट है।